एक छोटे से जंगल में चीकू नाम का नन्हा पंछी रहता था। उसे आसमान में उड़ने से बहुत डर लगता था। उसके सारे दोस्त बादलों से बातें करते और चीकू नीचे बैठकर सिर्फ देखता रहता था। एक दिन जंगल में तेज आंधी आई और उसका एक नन्हा दोस्त पेड़ की ऊंची टार पर फंस गया। चीकू का दिल घबराया, पर उसने अपनी हिम्मत जुटाई। उसने अपने छोटे छोटे पंख फैलाए और हवा के खिलाफ उड़ चला। उसने अपने डर को पीछे छोड़ दिया और अपने दोस्त को सुरक्षित बचा लिया। उस दिन चीकू को समझ आया कि डर को हराने के बाद ही असली उड़ान भरी जाती है। आसमान बहुत बड़ा है और हमारी हिम्मत उससे भी बड़ी है।